આમોદ ખાતે આજરોજ સાંજના સમયે સાબરમતી આશ્રમથી દાંડી યાત્રા આમોદ આવી પહોંચતા તેમનું આમોદ ગાંધી આશ્રમ ખાતે પ્રાથમિક શાળા નંબર એકના વિદ્યાર્થીઓ દ્વારા ભવ્ય સ્વાગત કરાયું હતું ગાંધીજીએ કરેલી ઐતિહાસિક દાંડી યાત્રાને સમજવા અને જાણવાના હેતુ સાથે બીજી જાન્યુઆરી અમદાવાદથી નીકળેલી યાત્રા આજરોજ આમોદ ખાતે પહોંચી હતી જે યાત્રાનું શાળાની બાળકીઓ દ્વારા સ્વાગત ગીત રજૂ કરી સ્વાગત કરાયું હતું મહાત્મા ગાંધીજીએ ઓગણીસો ત્રીસમાં કરેલી દાંડી યાત્રા

लोग भरत वाघेला ने इब्राहिम पठान द्वारा पुष्पगुच्छ આપી भावबिन्न स्वागत करायु होतो जी सर आपका नाम मेरा नाम सनत जयचंद्र नायर है सर आप मेरे साथी हैं नितिन रेड्डीपुरी सर आप डांडी यात्रा कहाँ से निकले हैं क्यों निकले हैं ऐसा कुछ बताएंगे अच्छा हम हम सारे जो हैं ओपन तो तो 16 वेटरन्स हैं जो तो आर्मी में आ... के बाद अपना टेन्योर करने के बाद हम रिटायर हो चुके और, सब 62 से हैं हमारी और हम डांडी मार्च हमने इरादा किया था कि हम जो गांधी जी ने जो 1930 में इन्होंने डांडी पद किया था उसको हम उसको दोबारा उसको रूप को देखें कि उन्होंने कैसे किया था क्यों किया था। इसी प्रकार हमने सोलह मिल के हमने ये दांडी पे विचार किया है जनवरी से हमने शुरू किया और पंद्रह जनवरी को हम लाँडी शुरू कर आपके साथ कौन कौन है सर कितने आदमी सारे आर्मी ऑफिसर है जो रिटायर हो गए हैं टोटल सोलह है और अलग अलग जगह से आए हैं भारत से कोई चेन्नई से, से कोई पुणे से कोई दिल्ली से है अलग अलग जगह से सर आपका लाँडी यात्रा का कुछ उद्देश्य क्या है उद्देश्य देश ये है कि हम इस जनरेशन जो हमारी जनरेशन है वो हम उनके जो उन्होंने जो किया है 1930 में लड़े उसके लिए इंडिपेंडेंस वो हम विचार सोच रहे हैं कि हम क्यों करें किस प्रकार उन्होंने किया है उसके हम विचार करना चाहते वो पर्सनल हमारा इंटरेस्ट ओके सर थैंक यू